तो गाइस सामने खड़ी हुई हैं दोनों बाइक्स, एक अपनी यामाहा RX 100 है और ये अपनी 135 है। तो जैसा मैंने बताया था इसका पार्ट 2 आएगा, ये इस वीडियो का पार्ट 2 है। और ये 135 में लगा हुआ है भाई मफलर, और अपनी 100 में भी लगा हुआ है मफलर। तो भाई विद मफलर वाला साउंड शुरू इस वाले वीडियो में। ये स्टार्ट हो रही है भाई 135। तो अभी स्टार्ट करते हैं 100 को। तो 100 का साउंड सुनना कितना मतलब स्मूथ साउंड है और बहुत ज़्यादा अच्छा साउंड करती है। तो गाइस कैसा लगा साउंड आपको विद मफलर?